बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरे? मेरे खैरियत से मैं अल्लाह पाक अपने ईमान में रखे। आज हम बना रहे हैं गजरेला। गजरेले के लिए मुझे चाहिए, ये मैंने गाजर लिया है। गाजर को कद्दूकश कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इसको कद्दूकश कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देख सकते हैं गाजर हमारी तैयार हो चुकी है। इसको मैंने कद्दूकस कर लिया। अब इसको मैं 20-25 मिनट के लिए पकने के लिए रखूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इसके अंदर सब देसी चीज़ें डालूँगी। अब ये है गुड़। गुड़ को मैं साथ ही इसके डाल दूँगी, क्योंकि पानी के अंदर वो अच्छी तरह गल जाएगा। इसको नीचे में कर दूँगी। इसी तरह मैं 10-15 मिनट के लिए इसको प्रेशर पे लगा दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसके अंदर हम ऑयल करेंगे। 2 से 3 मर्द में इसके अंदर डालूँगी। हमारा हो गया। अब इसको हम अच्छी तरह इसका पानी जो है हम अच्छी तरह खुश कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसमें हम डालेंगे सौगी 5 अंडे, हाफ किलो ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब देख सकते हैं। अब हम इसके अंदर डालेंगे खोया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसके अंदर हम एग डालेंगे। इसके अंदर हो जाएगा। अब हम इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। ये तकरीबन हमारे 20 से 25 मिनट लगेंगे इसको अच्छी तरह पकाने में। बादाम मक्खन मैं एंड में ऐड करूँगी इसके अंदर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब देख सकते हैं गजरेला हमारा तैयार हो चुका है। ऑयल इसका निकला है। आप समझिए ये बिल्कुल मुकम्मल तौर पे तैयार हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये बादाम जो हमने पीस कर रखे थे इसके ऊपर हम डाल देंगे। देख सकते हैं हमारा गजरेला तैयार हो चुका है। बहुत अच्छा बना है, बहुत टेस्टी है। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना है। अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना।